हाय गाइस, तो आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ लॉयड के 1.5 टन 3 स्टार एसी का। आप वीडियो में इसका इंडोर यूनिट का साइज़ देख सकते हैं, जो कि एक सफिशिएंट साइज़ है इंडोर यूनिट के अकॉर्डिंग। मैं इस एसी को पिछले 40 डेज से यूज़ कर रहा हूँ। मुझे ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स फेस करने को अभी तक नहीं मिली हैं। वीडियो में 8 आउटडोर यूनिट देख सकते हैं। इसका नॉइस लेवल्स भी काफ़ी कम है और इसका साइज़ भी सफिशिएंट है। ये एसी का रिमोट कंट्रोल है, जो बाकी एसीज़ की तरह नॉर्मल है। ये इसके कुछ अदर फीचर्स हैं, जैसे कि ये कन्वर्टेबल एसी है। कंपनी दावा करती है 100% कॉपर मशीनरी है, स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन है, इसका लो गैस डिटेक्ट करता है, ये उसमें फिल्टर यूज्ड है और 5 स्टार कंप्रेसर वारंटी है। मैंने अपना इनवॉइस अटैच कर दिया है क्योंकि मैं ओरिजिनल बायर हूँ।